एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा। अनंत पृष्ठ 794। सतपुरुष बाबा फुलसंदे वाले कहते हैं, हे परमेश्वर, संसार की नश्वरता में प्राण बिंधे हुए हैं। ओ महान कलाकार, तेरी कला का भी कोई जवाब नहीं। ये मूर्तियों में भाव गीत गाते तेरे स्पर्श। ओहो, कितनी सत्य हैं तेरी कविताएं, जो मिट्टी में चेतन हो उठी हैं। पंच तत्व की गोद में किलकारते सत्यम शिवम सुंदरम की अनुपम छटा। गहन धुंध से उठती ज्योत, कोई तेरी कलात्मक अभिव्यक्ति को विश्व बना गई। तेरी इस विशाल चित्रकला के अवलोकन में न जाने कहां पर मेरी आंखों को बंद हो जाना है। हे परमेश्वर, मेरा मन तुम्हारे धन्यवाद में देव पूजित गंगा जल सा और निर्मल हो उठता। मेरे प्राण वायु देवता के कंधों पर बैठकर तुम्हारे अनंत में तुम्हारा धन्यवाद करने के लिए तुम्हारे देवताओं के साथ साथ उड़कर तुम्हारे अनंत तक जाते और फिर लौट आते। हे परमेश्वर, नागों की बमी पर भी तुम्हारी महिमा की हरित जंगली बेल फैलती और फूल लगते हैं। हे परमेश्वर, धूप में खंजर के कांटों के बीच भी नन्ही चिड़ियाँ तुम्हारे गीत को गाती और वे कांटे कोमल होकर उन चिड़ियों को सहलाते, उन्हें फिर से अपने घर आने का निमंत्रण देते। सर्प मेंढक को पकड़ने दौड़ता, पर जब भय और दहशत में मेंढक के मुंह पर तुम्हारी पुकार को सुनता तो करुण हो जाता। धूप में तपते मेंढक पर वह फन से छाया करता, उसे ठंडी फूंक मारकर होश में लाता और उसे अपनी पीठ पर बैठाकर उसके परिवार में छोड़कर आता। ये सब मैंने तुम्हारी नाम लेने की महिमा वालों को देखा है। मेरे प्राण भी तो एक जंगली बेल था, जो नाग फनी और बमी पर फैला महकता था। मेरा मन भी तो एक नन्हा मेंढक का बच्चा था, जिसे काल रूपी सर्प जबड़े में दाबे तुम्हारे चरणों के प्रकाश में धर गया, जहां देवता तुम्हारी अभ्यर्थना करते थे और प्यार भरी आंखों से अपनी उंगलियों से मुझे छू छू कर देखते। एकांत वन में भैंसों की घंटियों के बीच क्या तुमने कभी किसी ग्वाले का गीत सुना है? शायद नहीं। पास में सूखी नदी में जैसे एकदम से कलकल करती बाढ़ आ गई हो, उस ग्राम्य गीत के स्वरों में एक ज्योति उतर रही थी। आकाश की लहरियां जब तक मुझे छूती रही, जब तक। एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा।